सिरप को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय का अब नया कानून लागू हो गया है। जी हां, खांसी के सिरप के लिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन जरूरी होगा। सभी तरह के सिरप के लिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन जरूरी होगा। केंद्र सरकार ने ड्रग्स नियमों में संशोधन करते हुए एक अहम बदलाव किया है। तो अगर आप खांसी का कफ सिरप लेने जाते हैं तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आपके पास डॉक्टर का जो है वो प्रिस्क्रिप्शन होना जरूरी है। केंद्र सरकार ने ड्रग्स नियमों में संशोधन करते हुए एक अहम बदलाव किया है, क्योंकि देखिए नशे की सामग्री के तौर पर भी इन कफ सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए अब स्वास्थ्य मंत्रालय ने नया नियम लागू किया है। खांसी के सिरप के लिए डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन होना जरूरी है और ये सभी तरह के सिरप के लिए लागू होगा। अगर आपके पास डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन नहीं है तो फिर आपको ड्रग्स नहीं मिलेगा, यानी कि आपको सिरप नहीं मिलेगा। केंद्र सरकार ने ड्रग्स नियमों में संशोधन करते हुए एक अहम बदलाव किया है।